नमस्कार, इंद्रजीत ब्लॉग पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो देख सकते हैं 16/9/28 का जेसीबी का टायर साइड कट लगा हुआ है। इसको हम रिपेयर बनाने वाले टायर एक्सपोर्टर मशीन पे, और ये बहुत ही बढ़िया से रिपेयर बन जाएगा दोस्तों। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक फॉलो कर दीजिएगा। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो फ्रेंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फिलहाल हम टायर कटिंग कर रहे हैं, देख सकते हैं। इसको चाकू से बढ़िया से कट टायर का रबर बढ़िया से कटिंग कर लेना होगा, साइड रबर। इसको कट करने के बाद इस पर बफिंग से, ईयर वाला बफिंग से हम बफिंग मारने वाले हैं। तो बढ़िया से हम रबर कट कर लेते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, बढ़िया से बफिंग रबर कट हो गया था, और इस पर हम ईयर गन बफिंग मार रहे हैं। और छोटा मोटा कट रिपेयर टायर एक्सपोर्टर मशीन पे बन जाता है। और इसको हम बढ़िया से बफिंग मारने के बाद इस पर काला सोल्यूशन से लगाने वाले फ्रेंड। तो देख सकते हैं हमने गिलास पर काला सोल्यूशन ले लिया है, और इस पर हम सोल्यूशन लगा रहे हैं बढ़िया से। सोल्यूशन सूखने के बाद इस पर हम ओमनी का कुशन रबर लगाने वाले हैं। सोल्यूशन कंप्लीट लगाने वाला हो गया है, और इस पर अभी हम ओमनी का कुशन रबर लगाने वाले हैं। फिलिंग करने के बाद कम से कम 1 घंटा इसको हम हीट टायर एक्सपोर्टर मशीन पे देने वाले हैं। और ये हम ओमनी का रबर लगा रहे हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही बढ़िया रहता है ओमनी का रबर, कुशन रबर। और इसको बढ़िया से हम फिलिंग कर लेंगे। और छोटा मोटा कट टायर एक्सपोर्टर मशीन पे बहुत ही बढ़िया से बन जाता है। कम से कम आपका 2 से 3 इंच का कट बढ़िया से बन जाएगा। और इसका बड़ा प्लेट रहने से तो बड़ा कट भी बन जाता है, मगर हम छोटा एक्सपोर्टर मशीन है इसलिए छोटा कट ही रिपेयर बनता है इस पर। तो बढ़िया से फिलिंग कर लिए हैं। अभी इस पर हम एक्सपोर्टर पे फिट करने वाले हैं। जेसीबी का टायर है 16/9/28 का, और इसको बढ़िया से अभी हम हीट देने वाले 1 घंटा। 1 घंटा हीट देने के बाद ये टायर पूरा रेडी हो जाएगा। और अंदर पे हमने ऑलरेडी पेज ओमनी का 2 पेज पहले ही फिट कर दिया था, और अभी हम खोल रहे हैं, देख सकते हैं फ्रेंड। और ये कंप्लीट 1 घंटा हीट हो गया है। तो हमने इसको खोल के ऑलरेडी एक्सपोर्टर मशीन को निकाल दिए हैं, और इसका भी प्लेट निकालना होगा जो गर्म हुआ है। और ज़्यादा देर हमने ठंडा होने के लिए दिया नहीं था। और ये देख सकते हैं बढ़िया से पक गया, पूरा हीट कंप्लीट बढ़िया से पक गया है। और अंदर का साइड भी बढ़िया से पेस्ट जो लगाए थे वो भी पका हुआ है। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से बन गया फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, और जितना सके फ्रेंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें। और हमारे जेसीबी के ऑपरेटर है, वो अंदर पर हमने डबल पेस्ट लगाया था ओमनी का, और ये कंप्लीट रिपेयर बन गया फ्रेंड्स।